खांसी, बलगम वाली खांसी को कैसे खत्म करें, कफ जम हो गया कैसे निकालें, तो मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसा सिरप जो रिजल्ट देता है, वो है टोरेक्स सिरप, टोरेक्स कफ सिरप। और ये टोरेक्स फार्मा का होता है जो कि बहुत बेटर रिजल्ट देता है। अडल्ट डोज की मैं बात करूँ तो 20 ml सुबह, 20 ml शाम अगर गुनगुने पानी से लिया जाए तो रिजल्ट बहुत ज्यादा अच्छा आ जाता है। और मैं इसकी फार्मुलेशन की बात करूँ तो इसमें डिफेनेड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड अमोनियम क्लोराइड के साथ होता है जो रिजल्ट बहुत बेटर देता है। और आपको ऐसी वीडियोस देखना है हेल्थ के रिलेटेड तो मेरे वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।